अगर इन 3 डॉग ब्रीड की रेस हो जाए तो कौन जीतेगा? नंबर 1 पिटबुल, नंबर 2 डॉबरमैन, नंबर 3 जर्मन शेफर्ड। पहले पिटबुल को पसंद करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें। देखो, इन सारे डॉग्स में सबसे तेज भागने वाला डॉग डॉबरमैन है, जो अपनी सिंगल कोटेड स्किन और पतले शरीर के एडवांटेज से भागने में तेज होते हैं। इनकी स्पीड 35 माइल्स पर घंटे की होती है। तो दोस्तों, आप बताइए कि तीनों डॉग्स में से कौन जीतेगा? कमेंट करें।